आरआरबी एनटीपीसी यूजी 2025 के टाइपिंग टेस्ट से डर लगता है? तो ये वीडियो को एंड तक देखो और अपने डर को दूर हो जाने दो। टाइपिंग टेस्ट फॉर्मेट एक्सप्लेन क्लियरली। CBT2 के बाद सिर्फ क्वालिफाइंग टेस्ट है। टाइम 10 मिनट्स। वर्ड लिमिट इंग्लिश 30 WPM 300 वर्ड्स, हिंदी 25 WPM 250 वर्ड्स। सॉफ्टवेयर आरआरबी ऑफिशियल टाइपिंग सॉफ्टवेयर और हिंदी में कृति देव 010 फॉन्ट का उसे होता है। बैकस्पेस अलाउड नहीं होता। क्वालिफाई करने का लॉजिक बस पास फेल होता है, मार्क्स नहीं आते। अगर आप स्पीड प्लस एक्यूरेसी मेंटेन कर लेते हो तो क्लियर। कट ऑफ इफेक्ट नहीं करता, बस क्वालिफाई करना जरूरी है। प्रैक्टिस कैसे करें विद फ्री टूल्स। इंग्लिश के लिए वेबसाइट्स typing.com/10 fastfingers.com। हिंदी के लिए अनोप हिंदी टाइपिंग ट्यूटर ऑफलाइन hindityping.info ऑनलाइन प्रैक्टिस। प्रो टिप्स फॉर सक्सेस। एग्जाम सॉफ्टवेयर जैसा एनवायरनमेंट बनाओ, डेस्कटॉप या लैपटॉप में ही प्रैक्टिस करो। कृति देव में हिंदी टाइपिंग शुरू से ही करो। इंग्लिश में फिंगर प्लेसमेंट ठीक रखो। होम रो मेथड डेली टारगेट रखो। पहले 5 मिनट्स एक्यूरेसी पे काम करो, फिर 5 मिनट्स स्पीड पे फोकस करो। हर दिन 20 मिनट्स टाइपिंग प्रैक्टिस फिक्स रखो। टाइपिंग टेस्ट इजी है, बस थोड़ा प्रैक्टिस करो डेली। कमेंट में लिखो आप हिंदी में दोगे या इंग्लिश में। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले।